right above. So, very good morning, everyone from Bangalore. It's currently 7:20 a.m. So, Aaj, I'll be sharing my day in life in Silicon Valley of India. Let's get ready. All set. So the breakfast is here. मैंने दूध भी मंगवाया था, दूध तो नहीं आया, but परांठे, दही and omelette. I think this is the omelette. Omelette शायद इधर होगा. I always forget this step. Switch भी on करना होता है. So before starting with my office work, I want to let you all know कि it is recommended to use a VPN on a public Wi-Fi. आपका office का data, आपका personal data could be at risk through public Wi-Fi. They can see your browsing history, they can see your data, they can track you. To avoid that, must use a VPN. And my favorite VPN is Surfshark, which allows you to not just connect to multiple devices, but keeps your data secure and private. Also, you get to unlock multiple libraries of streaming platforms like Netflix, Z5, or fir Amazon Prime. So definitely check it out on this occasion. If you will use my code SINGINUSA, then you will get 3 months free on the top of 83% of discount. So less than 200 rupees per month on a yearly membership. So definitely check it out, and the link will be in the description below. So now it's around 11:15 a.m. Still Monday morning. Bahut important day tha. So done with some emails, Slack messages, and also one of the important ticket that I was working on Android Studio. So kyunki release deadline aa rahi hai, so you know, tickets keep coming up, bugs keep coming up. So ek bug solve ho gaya hai, and rest of the bugs I'll be fixing inside office, inside Bangalore city. I'm so excited. Pehli baar mauka milega office dekhne ka in India. But ek issue aa raha hai ki mera laptop band nahi ho pa raha. Whenever I close the lid, it's not shutting down. To battery khali ho rahi hai, matlab if I don't shut it down, then battery currently is 80%. Within 2 hours, it will be 0%. So because of that, I have to forcefully shut it down so that battery save rahe. And battery ki jo cycles hote hai, wo khatam ho jate hai. Kabhi kabhi hota hai ki mouse. Oh my god! Maine mouse ko click kiya to on ho gaya dobara. I have to shut it down again. So all set. Let's go. And I'm like around 1 hour away from office. Agar main Uber leta hu to 1 hour lag sakte hain. So let's see kaisa rehta safar. So office is around 14 kilometers away. मतलब 1200 रुपए तक लग सकते हैं. But I am not gonna spend 1200 rupees. So जुगाड़ ये है कि पहले मैं bounce scooter लूँगा to metro station, then metro से office. So मैंने check किया, bounce 2 मिनट दूर है, 55 किलोमीटर range है, मैं book कर लेता हूँ. But helmet खुद लाना पड़ेगा. अगर आपके पास होगा तो बढ़िया हो जाएगा. होटल से तो लोग हमारा सामान चोरी कर देना पता है. होटल भी तो सो रहे, तौलिया भी चोरी कर लेते हैं. है कमाल हो गया. तो आप कैसे पकड़े सर? पकड़े थे हमने, जैसे चेकआउट होता है ना, तो हाउसकीपिंग को भेजते हैं रूम चेक करने. तो चेक करता है तो देखता है कि टॉवल मिसिंग है, कुछ मिसिंग है. तो कल हमने पकड़ा तो बोला पैसा पे करो, तो 200 पे भी या फिर 200 मैं निकाल के देती हूँ. तो पैसे वापस आ गया, चलो अच्छी बात है. सो आई हैव टू रीच माय बाउंस स्कूटर इन 15 मिनट्स. तो लकीली मुझे हेलमेट अपने होटल में मिल गया, सो आई एम ऑल सेट टू गो टू ऑफिस. सबसे पहले मैं सोच रहा हूँ कि लंच कर ले, तो भूख बहुत लग गई है. 11:30 हो गए, पहुंचे वैसे 12:30 हो जाएंगे. लंच के बाद ऑफिस. अगर आपको बाउंस की स्टार्टअप के बारे में नहीं पता, इट्स एन अमेजिंग स्टार्टअप जो आप स्कूटर जैसे ये आप पिक करके कहीं पे भी ड्रॉप कर सकते हो. एंड इट्स वेरी वेरी चीप, इट्स सो अफोर्डेबल, इवन चीपर देन ओला बाइक. सो मैं फाइनली पहुंच गया अपने बाउंस स्कूटर की तरफ. तो ओनली डिफरेंस इज कि इसके अंदर हेलमेट नहीं है, तो यहाँ पे लिखा हुआ था ब्रिंग योर ओन हेलमेट, क्योंकि लोग चुरा के ले जाते हैं इसके अंदर भी. कारण मैंने होटल वालों से हेलमेट मांग लिया. स्वाइप टू अनलॉक. देखिए इग्निशन कहाँ होता है यार, ये तो हॉर्न है. तो स्कूटर फाइनली चल पड़ा है, देखता हूँ मैं कितनी देर तक चला सकता हूँ. जब डर लगा आई टेक एन ऊबर एंड गो देयर. बस जल्दी से, बस गोल यही है कि जल्दी से गलियों से निकले, एंड गलियों से निकल के मेरा फ़ोन है ना जेब में है,
गलियों से निकल के मेन रोड पे, देन इट विल बी ऑल 30 मिनट्स, देन आई विल बी एबल टू एक्सपीरियंस रियल बैंगलोर। जब आप किसी हिल के ऊपर ड्राइव कर रहे हो तो उसकी पिकअप और कम हो जाती है, तो जो पेट्रोल वाले व्हीकल्स की उनकी पिकअप इतनी कम नहीं होती हिल पे जितनी इसकी हो जाती है। यहाँ से राइट टू रीड अ लॉट ऑफ कॉमेंट्स। जब मैं नया नया ऑफिस जाना शुरू किया था, मैं कंप्लेन करता था मुझे ऑफिस जाने में 15 मिनट लगते हैं, कभी 10 मिनट लगते हैं। मैं उसको भी कंप्लेन करता था यूएस में कि यहाँ 5 मिनट होना चाहिए, आई विश आई वॉज दैट क्लोज। तब आप लोग कमेंट करते थे यू डोंट नो व्हाट बैंगलोर, 2 घंटे जो कम्यूट होता है मुझे वो पता ही नहीं था, उसकी डेफिनेशन नहीं पता थी स्ट्रगल की जो कम्यूट की होती है। तो आज जाकर मुझे दिख रही है स्ट्रगल ऑफ कम्यूटिंग ऑलमोस्ट एन आवर टू ऑफिस। वहाँ सामने लिखा है नो लेफ्ट टर्न अलाउड, हद ही हो गई। यह साइन बना है लेफ्ट टर्न नहीं जा सकते, पर सभी ले रहे हैं तो मैं भी ले लेता हूँ। देखो मेरे सामने बाइक वाले ने भी ले लिया ना, तो मैं सही हूँ। हाय रफा, पीछे देखा आपने, अभी हेलमेट के मैं टकरा गया ऑलमोस्ट, अचानक रोक लिया। शिट यार, ऐसा मत किया करो हाईवे पे, अचानक रोक दिया। मेरे पास यहाँ पे साइड मिरर भी नहीं है, मैं देख भी नहीं पाया क्या हो रहा है। ऑनेस्टली स्पीकिंग डर लग रहा है, पर इतना भी नहीं लग रहा कि मैं रोक के ऊबर लूँ या ओला लूँ। चलो अभी भी 9 किलोमीटर स्ट्रेट है। अब देखो मैं फुल रेस पे हूँ, 28 से ऊपर नहीं जा रही, बिकॉज इट्स ऑल्सो लाइक अ हिल। ओह शिट, इतनी पास से गिरी फॉर्च्यूनर। चल पड़ यार, 10 से ऊपर नहीं जा रही अब। जैसी पार्किंग आती है सामने, आई एम क्विटिंग द स्कूटर। मैं 7.5 किलोमीटर तक गया, कॉस्टेड 55 रुपीज़, काफ़ी अफोर्डेबल था। बाउंस पार्क करने के बाद फाइनली फाउंड एन ऑटो। भैया अब सामने जाना है 3-4 किलोमीटर, सो भैया ने बोला 200 रुपीज़ आगे, बाकी के 7.5 किलोमीटर, 7.5 किलोमीटर के 50 रुपये स्कूटर पे और बाकी 200 रुपीज़ इस पे। स्कूटर है ना वो मतलब उसकी पिकअप ही नहीं थी, मैं इतना स्लोली 7.5 किलोमीटर कवर किया। तो मैं HSR जा रहा हूँ, HSR वर्क पिको। रास्ते में मैंने नोटिस किया मैंने पूरा GoPro का SD कार्ड करप्ट हो गया था, तो सारी फाइल्स रिकवर कर रहा हूँ, थैंक गॉड हो गई है। तो ये है HSR एरिया। HSR किसके लिए फेमस है बताना? अच्छा भैया, सैमसंग हेडक्वार्टर्स के पास है एक स्टार्टअप कॉल्ड। सो थैंक यू सो मच प्रभजोत फॉर इनवाइटिंग मी, मुझे यकीन नहीं हो रहा, आई एम सिटिंग इन बैंगलोर स्टार्टअप दुकान नेक्स्ट टू प्रभजोत, फील्स लाइक एन इंजीनियर इन अ स्टार्टअप। ये सिटिंग इन दुकान, नाइस टू मीट यू। दिस इज अनूर। या ओह मैन, फॉर 5 मिनट्स आई वाज थिंकिंग लाइक आई विल से टू हिम लाइक योर वॉइस इज लाइक अनूर। क्या मतलब कोटलिन जावा कौन सा यूज़ कर रहे हो? ये जावा कोटलिन और जावा कोटलिन बहुत ऑसम, मेरा भी सेम वही चलता रहता है। एक क्विक क्वेश्चन बाय द वे, तो जब किसी को बुलाना होता है किसी कॉलीग को, तो हाउ डू यू आस्क समवन अ क्वेश्चन कि ऐसे एक्सक्यूज मी डू यू हैव अ सेकंड कैन आई टॉक टू यू, या फिर किसी और तरीके से? फॉर्मेलिटी नहीं चलती। ओए जोसेफ क्या हो गया? बढ़िया है। और यहां पे लंच कितना डिपॉजिट करना है? एंड ऑनेस्टली लंच ब्रेक थोड़ी लेट होती है इंडिया में, इट्स अराउंड 2 PM 1 PM, वहाँ पे 11:30 बजे शुरू हो जाता है। तो इंडिया की कॉफ़ी ऑफिस वाली मज़ा ही कुछ और होता है, कैपुचिनो बड़ी फास्ट है यार, और यहाँ पे मिल्क भी है। स्टिल इन दुकान, तो अभी भी मैं डेटा रिकवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, मतलब पूरा दिन ख़राब हो जाता है जब 3 दिन का डेटा घूम जाए यार SD कार्ड। यूजुअली हर बार आईफोन से ब्लॉक करता हूँ, एक बार GoPro निकाला तभी SD कार्ड ख़राब होता है। एंड ये जो HSR एरिया पूरा स्टार्टअप से भरा पड़ा है।
सो मेरी नेक्स्ट डेस्टिनेशन MG रोड पहुंच गया। यहाँ पे डेटा रिकवरी हो गया, आगे ना मुझे अब इस बिल्डिंग के 12th फ्लोर पे जाना है। यहाँ पे भी डेटा रिकवर नहीं हो पाया यार, बहुत ज़्यादा कोशिश की। सो वापस होटल एंड थोड़ा बहुत ऑफिस का काम यहाँ पे करूँगा, देन मैं होटल भी चेंज कर रहा हूँ बिकॉज एयरपोर्ट यहाँ से बहुत दूर है। यहाँ पे एलिवेटर्स भी US सिस्टम वाले हैं। मैंने अज्यूम कर लिया कि जीरो विल बी ग्राउंड फ्लोर, पर US की तरह यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर ग्राउंड फ्लोर है। चेकिंग आउट, अब मुझे जल्दी से बस पकड़नी है एयरपोर्ट की तरफ क्योंकि मेरा जो नेक्स्ट होटल है दैट इज़ नियर एयरपोर्ट, क्योंकि कल अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट है तो एयरपोर्ट के पास रहना ही रिकमेंडेड है। लोकल बस राइड 5 rupees टू कुंडली गेट एंड वहाँ से एयरपोर्ट। तो यहाँ से मारा चली कैब लेके बैंगलोर का ट्रैफिक वाकई बहुत स्लो है। सो फाइनली वंस अगेन क्रेजी ट्रैफिक यार, ब्रिज से पता चलता है द स्ट्रगल ऑफ बीइंग अ बैंगलोरियन इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड। यहाँ पे मारथली स्टेशन पे मुझे वो रिंग रोड से राइट जाना है, तब जाके मुझे कैब मिलेगी जो कि 1000 rupees की होगी क्योंकि ऊपर तो 1400 rupees की थी, तभी दो लोकल बसेस लेनी पड़ी। दिस इज बैंगलोर स्पेशल पाइनएप्पल, एक काट के खाते हैं। ओ भाई साहब क्या बात है, मुझे अगर मैं ये खड़ा होता तो क्या था। आप UPI ले लेते हो ना? हाँ, बस वाले UPI नहीं ले लेते 5 rupees, पर आप ले लेते, अच्छी बात है। सो दिस इज बैंगलोरियन पाइनएप्पल, सो एक्साइटेड। आपके पास फोक भी होगा? एयरपोर्ट टैक्सी मैंने ली है, दिस विल कॉस्ट 800 rupees, तो दो बस स्टॉप लेने के बाद 800, तो मतलब मैं पहले ले रहा था, पहले बहुत महंगी थी वहाँ से। मुंबई में काफ़ी सस्ती पड़ती है, इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे सारी कार्स डीजल पेट्रोल पे हैं, ये डीजल पे है जो स्विफ्ट में बैठा हूँ, पर मुंबई में दिल्ली में CNG की होती है। सो अभी मैंने ऑफिस की मीटिंग अटेंड की, आपको बता नहीं सकता मैंने कैसे की। मैंने फ्लैश लाइट ऑन की, जैसे बॉटम लेफ्ट नीचे कॉर्नर में रखा एंड फिर जाके मेरा फेस मेरी बॉडी रिकग्नाइज हो पाई, किसी को लगा नहीं कि मैं कार में बैठा हूँ। लाइट्स ऑन हो गई, ओके। सो दिस इज रियली रियली अमेजिंग रूम। मेरा जो रियल डे है वो शाम को स्टार्ट होता है बिकॉज ऑफिस इन US 7:06 PM। इंजीनियर्स US में काम करते हैं, US टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग काम करते हैं, लाइक यू नो दे हैव टू कीप द आवर्स वेरिएबल। सो टुडे आई हैड अ मीटिंग एट 1:30 AM, आई स्लेप्ट एट 11 PM, मेड एन अलार्म फॉर 1:30 AM, अटेंडेड दैट मीटिंग, फिर स्लेप्ट अगेन, नाउ इट्स 6 AM। सुबह के 6 बज गए और पता नहीं चला, सो दैट्स व्हाई सैल्यूट टू ऑल द इंजीनियर्स कि रिमोटली काम कर रहे हैं इंडिया में, इन कंट्रीज अब्रॉड, तो उनके आवर्स वेरिएबल रहते हैं। मेरा तो एक दो दिन में ही खराब हो जाता है, मतलब दिस इज नॉट एवरी डे की मीटिंग्स लेट नाइट होती है, समटाइम्स मीटिंग्स आर इंपॉर्टेंट, बट एक दिन में ही थोड़ी बहुत स्लीप खराब हो जाती है, सो दैट्स व्हाई आई रियली हैव टू गेट रेडी एंड आई विल सी यू ऑल इन अमृतसर। तो डिफरेंट डिफरेंट मोड्स है इसके अंदर विच आर रियली कूल।